अगर आप माइक्रोवेव लेने का सोच रहे हैं तो ऐसा माइक्रोवेव लें जिसमें डीफ्रॉस्ट का फ़ीचर हो, क्योंकि ये बहुत ही हेल्पफुल होता है। अगर आप चीज़ें रखते हैं फ्रीज़र में और वो जम जाती है तो फिर उसे डीफ्रॉस्ट करने में बहुत टाइम लगता है। सो ऐसे ही मेरा चिकन को भी मैंने डीफ्रॉस्ट किया, बस उसमें पानी डाल देना है इतना जितना कि चिकन डूब जाए और फिर इसे माइक्रोवेव में डाल देना है। फिर मेरा 1 kg चिकन है, सो मैं 1 kg का बस बटन दबाऊँगी डीफ्रॉस्ट वाला, और उसके बाद हमें स्टार्ट कर देना है। और फिर जितना मिनट्स लगा, 23 मिनट्स लगा इसे बस डीफ्रॉस्ट होने में, और फिर बस ये अच्छे से डीफ्रॉस्ट हो गया। सो किचन टिप्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए ऐसे ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय।